अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? तबीयत से ठीक होगा, आप सब खैर खैरियत से होंगे। मैं भी ठीक हूँ। आज का व्लॉग शुरू करते हैं इस ट्रैक्टर से, जो कि मेरा सोत्र इस वक्त चला रहा है। इससे पूछते हैं कि क्या कैसे चला रहा है ट्रैक्टर, क्या मतलब कि मतलब कि इस टाइम यहाँ पर हल मारने का क्या वजह पेश हुई है। चलो पूछ लेते हैं अपने सोत्र से, मतलब कि अपने कज़न से। यहीं पर आ रहा है, यहीं से पूछ लेते हैं। आज मौसम भी बहुत प्यारा है, आप ऊपर देख सकते हैं कि कैसा प्यारा मौसम है हमारा। ये देख सकते हैं हमारा सोत्र जो है आ रहा है यहाँ पर। यहीं से इससे पूछते हैं कि क्यों, क्या वजह बन गई है। इससे मिले। सलाम अलैकुम टिड्डी। टिड्डी नहीं, बिलाल, इसका नाम है बिलाल। प्यारा बच्चा है, क्यूट। अबे इसे क्यों मुंह में डाल रहा है, निकाल पर। और हमारे मुल्क में क्या खूबसूरत सा नज़ारा है, मतलब कि हमारे मुल्क में नहीं, हमारे इलाके में। ऊपर बादल भी बन चुके हैं, लगता नहीं है रात को बारिश हो। सोत्र ने, हमारे कज़न ने ट्रैक्टर खड़ा लिया है, तो अब बीज डाल रहे हैं ज़मीन में। ये देखो, ये कौन सा बीज है? ये बाजरा है, बाजरा। बाजरा? जी जी, ये महंगा क्वालिटी का है। ये इंडिया से मेरे अंदाजे के आता है। ये देखो, इंडिया का लफ्ज़ लिखा हुआ है। अब मैं इसको यहाँ पर डाल रहा हूँ ज़मीन नहीं में। नहीं, एक मिनट रुको तो सही। ये क्या है? ये ज्वार। ज्वार। अब मैं डाल रहा हूँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब ये कितने कितने किलो खरीदे हैं या? जी जी। अच्छा, मतलब कि 1 kg। जी जी। सही हो गया। ये कब तक अब निकल आएंगे? ये 2-3 नहीं 5 दिन लगेंगे इसको। 5 दिन। नहीं।